तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। पैनासोनिक pv100 का इंटरनल लाइट अगर डायरेक्ट हो गया हो या नहीं जलता हो या स्विच से कोई प्रॉब्लम हो तो इसके लिए इजी प्रोसेस है। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब एवं वीडियो को लाइक करें।